अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राशिद चौधरी और इस वक्त मैं नारान सिटी में मौजूद हूँ। रात को यहाँ पे स्टे किया था। ऊपर होटल है नारान सिटी, यहाँ से नीचे 1 किलोमीटर ये बस जो मेन बाजार है। तो ये झरना आप देख सकते हैं बैक यार है। और अभी मैं नारान सिटी जा रहा हूँ, आपको नारान सिटी दिखाऊंगा। रात को मैं आया था जिला जेहलम से और रात को मैं रास्ता कवर करना चाहता था लेकिन अंधेरा था, कवर नहीं हो सका। तो खैर अभी दिन को आपको नारायण सिटी भी दिखाता हूँ और अभी आने का रास्ता तो हम कवर नहीं कर सकते, जाते हुए आपको रास्ता दिखाता हूँ। रास्ते में बड़ी खूबसूरती है, बड़े बड़े मज़े मज़े की जगह हैं। तो चलिए नारायण सिटी चलते हैं और आपको आज नारायण सिटी दिखाता हूँ।
नाज़रीन, यहाँ पे हम नाश्ता कर रहे हैं, नारान है एक लोकल रेस्टोरेंट में। प्राइसेस वगैरह थोड़ी सी आई हैं आम हमारे शहरों की निस्बत। 350 की चने की प्लेट है, इसी तरह 100 रुपये का पराठा और 200 रुपये की शायद चाय है। और बाकी बाज़ार भी मैं आपको बाहर निकल के विजिट करवाता हूँ, बाकी बाज़ार में क्या क्या है।